एक बार की बात है, जादुई जंगल में एक विशाल तोता मित्थु रहता था। वह इतना बड़ा था कि पूरा पेड़ उसके नीचे छुप जाए। उसके पंख थे लाल, नीले, हरे और सुनहरे। हर सुबह मित्थु मजेदार गाना गाता और सारे जानवर झूमने लगते। एक दिन जंगल की सारी रंगत गायब हो गई। सब कुछ सुस्त और भूरा हो गया। मित्थु आसमान में ऊंचा उड़ गया। अपने पंख झटके और रंगों की बारिश होने लगी। जंगल फिर से रंग बिरंगा हो गया। जानवर खुशी से नाचने लगे। सब चिल्लाए, मित्थु तोता जिंदाबाद। और मित्थु मुस्कुराया, कैमरे की तरफ देखा और बोला, अगर कहानी पसंद आई हो तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करना मत भूलना।